तो धोने के लिए निकाले नहीं, निकाले तो इतने सारे। तो अभी वो गला रही है क्या? फ्रेंड्स अरे नीचे का काम कर रहा है, आपने इस वक्त मशीन लगा दी है, क्यों? हाँ मैंने लगा के चलाया। सुबह भी मशीन लगेगी? मैंने बोले कपड़े सफेद वाले गला दिए और मैंने मशीन लगा दी। चलो अच्छा किया, अभी कर लिया सुबह का। रूम साफ कर दिया। आपने सोचा कि सुबह देर तक सोने मिले? हाँ भाई 2.5 दिन हो गए। लेकिन वो लगा लेती है रुखसाना मशीन। नहीं रचना आएगी ना, रुखसाना नहीं आएगी। अच्छा ऐसे अच्छा। और फ्रेंड्स जितना मुझसे हुआ मैंने यहाँ का काम कर दिया, क्लीन कर दिया ना। चलो ठीक है। अरे फर्जी देख